हेलो एवरीवन, वन सेकंड बैक टू माय यूट्यूब चैनल और मैं आपका पंकज बाइकर। तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि अपने बाइक का कैसे चैन क्लीन करें, वो भी अपने घर में रखा हुआ मटेरियल से। चलिए मिलते हैं ब्लॉग के बाद। तो ये रहा मेरा घर में रखा हुआ मट्टी तेल और इसको मैं इसमें डालूंगा। तिरछा में सीधा में वह नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे तो ये मैंने इसमें मट्टी तेल डाल दिया। अब इसके अंदर आप देख सकते हैं मट्टी तेल है ना, केरोसिन तेल कहते हैं इसको। और ये रहा हमारा टूल ब्रश। ऑनलाइन मिल जाएगा यार, सस्ता ही मिलता है। बस ऐसे ऐसे करना है। To the pavement, between the lines, I'll keep my gaze straight ahead as the last stop flies by. No more waiting for the gun to fire, no more walking through revolving doors. I've gone around once, I don't need to go. जैसे आप दांत साफ करते हैं वैसे ही समझे, और इसे दांत समझे और इसे ब्रश समझे। और ये है आपका कोलगेट। Switching in the manual, don't you wanna feel right? Setbacks, you can't win them all, but I'm proud I tried. I'm glad we had a dialogue. It's good to shake the mind. Speeding up the pace, turning up the heat, where I need to be for the first time. I'm taking risks, I'm casting off without a lifeline. Break away, forget your sober case. Stop dwelling on empty words, stop stalling in the doorway. तो हमने इसको अब चैन साफ कर दिया है दोस्तों। आपको दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है पता नहीं, बस मैंने चैन साफ हो गया है पूरी तरह से। और यहाँ पे थोड़ा सा ही बस मट्टी तेल हमारा बर्बाद हुआ है। ये आपको अमेज़ॉन पे 150 के मिल जाएगा या 180 के बीच में मिल जाएगा, वहाँ से परचेज कर लीजिएगा। काफ़ी अच्छा है। टूट चुका है हमरा जैसे कि ये जो है ना, ये एक साइड का टूट चुका है मेरा। यहाँ पे देखिए, जैसे 3 साइड का होता है, 3 तरह का होता है। मेरा टूट चुका है, ये थोड़ा डैमेज है।